हेलो फ्रेंड, कैसे हैं। मेरे चैनल बी ग्लोरियस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं अभिषेक हाजिर हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ। फ्रेंड, आज हम लोग करने वाले हैं साउंड्स एंड क्राइज ऑफ सम बर्ड्स, एनिमल्स एंड इंसेक्ट, क्योंकि ये बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है और स्पेशली जो यूपी टेट हो गया और भी बहुत सारे टीचिंग एग्जाम्स हैं, इस सब में इसमें 2 या 3 क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। फ्रेंड, तो देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जो फर्स्ट है डॉग्स और फॉक्सेस, ठीक है, फॉक्सेस। यहाँ पे एक ये फॉक्सेस हो जाएगा यहाँ पे एस। ये क्या करते हैं, ये बार्क करते हैं, ठीक है फ्रेंड। उसी तरह से जो काउज है, जो गाय हैं, वो क्या करती हैं, वो बिलो करती हैं, ठीक है फ्रेंड। उसी तरह से जो सीप है, जो भेड़ है, बकरी है, काफ, ठीक है, बछड़ा, लैम, मेमना, ये सब क्या करते हैं, ये ब्लीड करते हैं। उसी तरह से जो डोंकीज हैं और एस, जो गधे हैं, वो क्या करते हैं, ब्रे करते हैं। जो बीज हैं, फ्लाइज हैं और वेस्प, जो वेस्प, ये क्या होता है फ्रेंड, WASP, वेस्प का मतलब होता है हड्डा। ये क्या करते हैं, ये बज करते हैं, BUZZ। ओके फ्रेंड, चलते हैं नेक्स्ट कुछ एनिमल्स की तरफ। तो सीप, जो भेड़ है, या लैम, जो मेमना है, वो क्या करता है, वो बा करता है। उस तरह से जो हंटिंग डॉग्स और हाउंड्स, देखिए फ्रेंड, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। जो यहाँ पे जो हंटिंग डॉग्स है और हाउंड्स, दोनों का मतलब होता है शिकारी कुत्ता, ठीक है। तो कहीं पे हंटिंग डॉग्स दे देगा, कहीं पे हाउंड्स दे देगा, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये बे करते हैं। उस तरह से जो वेव्स हैं और गन्स, जो लहरें हैं और जो बंदूकें, वो क्या करते हैं, बूम करते हैं, ठीक है। उसी तरह जो गीज हैं और हेन, गीज का मतलब होता है हंस और हेन क्या, मुर्गी, वो क्या करते हैं, कैकल करते हैं, CACLE, कैकल करते हैं। उसी तरह से जो क्रो हैं, क्रो, रुक और रेवन। देखिए यहाँ पे क्रो का मतलब भी कौवा होता है, रुक का मतलब भी कौवा होता है और रेवन का मतलब होता है काला कौवा, मतलब सबका मतलब कौवा ही होता है। ये क्या करते हैं, ये काव करते हैं, CAW, काव करते हैं, ठीक है फ्रेंड। चलते हैं कुछ नेक्स्ट एनिमल की तरफ। तो यहाँ जो मेरा जो नेक्स्ट एनिमल है, हमारा नेक्स्ट एनिमल है, ठीक है, वो क्या है, मंकी। मंकी क्या करता है, मंकी मतलब बंदर, वो क्या करता है, चैटर करता है, चैटर। उसी तरह से जो स्पैरो है, या बर्ड, या ग्रासहॉपर। स्पैरो का मतलब होता है गौरैया, ठीक है, बर्ड चिड़िया तो होता ही है, और ग्रासहॉपर का मतलब होता है टिड्डी। ये क्या करते हैं, ये करते हैं प्रिप, ठीक है फ्रेंड। उसी तरह से जो हेन है, जो मुर्गी है, वो क्या, क्लक, CLUC के, क्लक, वो क्लक करती है, ठीक है। उसके बाद जो डव और पिगन, जिसका मतलब होता है कबूतर, ये क्या करते हैं, को करते हैं, कू, COO, कू करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है फ्रॉग, फ्रॉग क्या करता है, क्रॉक, CROAK, क्रॉक करता है, ठीक है। और कॉक्स, कॉक्स का मतलब क्या होता है फ्रेंड, कॉक्स क्या होता है, जो मुर्गे होते हैं, जो मुर्गा होता है, एक मुर्गी एक मुर्गा होता है, वो क्या करता है, क्रो करता है, CROW, क्रो। उसी तरह से जो बेबीज हैं, मतलब छोटे बच्चे हैं, ठीक है, या फिर मोल, मोल का मतलब होता है फ्रेंड यहाँ पर चुछुंदर, ठीक है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये क्राई करते हैं। उसी तरह से जो एयरक्राफ्ट्स हैं और बीज, जो मक्खी है, वो क्या करते हैं, ड्रोन, ठीक है। तो देखिए कहीं कहीं पे बीज जो है, बीज हो गया, रुख, ये क्या होता है, रिपीट कर रहा है वर्ड। तो ये कंफ्यूज नहीं होना, अगर ऑप्शन मिल जाता है तो उसको टिक कर देना है। ऐसा नहीं कि हर समय एक ही ऑप्शन देता है, कभी कभी कुछ ऑप्शन डिफरेंट दे देता है, तो उसके लिए यहाँ पे बेनिफिशियल होगा। इस वीडियो को आप लोग 2-3 बार देखिएगा तो वो कवर हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से ऑफ पीपुल टॉकिंग इन आर्टिकुलेटली, आर्टिकुलेटली का मतलब होता है धीरे धीरे बोलना। उसको क्या बोलते हैं, जब जब लोग आपस में धीरे धीरे बात करते हैं, उसको बोलते हैं गैबल करना, GABBLE, गैबल करना, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट है, जो मंकीज, जो बंदर है, ठीक है, या फिर जो फ्राइटेंड पर्सन, फ्राइटेंड मतलब होता है भयभीत, जो डरा हुआ इंसान है, वो क्या करता है, गिवर करता है। जो मंकी जो क्या करता है, गिवर करते हैं, ठीक है। ये सब क्या है, साउंड है इनका, ठीक है। उसी तरह से जो
डॉग्स हैं, कुत्ते हैं, थंडर मतलब क्या, बिजली जो बादल है। अब बियर्स क्या करते हैं, ग्राउल करते हैं, ग्राउल। उसी तरह से जो पिग्स, जो सुअर और कैमल, ऊँट, वो क्या करते हैं, ग्राउंड करते हैं, ठीक है। उसी तरह से जो स्नेक हैं, स्नेक सांप, फायर आग, और सेरपेंट्स, सेरपेंट्स का मतलब ही होता है फ्रेंड सांप, इसलिए कंफ्यूज मत होइए कहीं पे सेरपेंट्स दे दिया तो। वो सब क्या करते हैं, हिस करते हैं, ठीक है। उसी तरह जो हमारा नेक्स्ट क्या है, आउल, उल्लू, हॉर्न, हॉर्न का मतलब होता है भोंपू, जो वो बजता है ना। और एक है सायरन, जो सायरन बजता है एम्बुलेंस में, वो क्या करते हैं, सब हुट करते हैं, HOOT, उनकी आवाज़ को क्या बोला जाता है, हुट बोला जाता है, ठीक है। उसी तरह से फ्रेंड जो डॉग हैं, कुत्ते, उल्फ, ठीक है, जो भेड़िया हो गए, जो सियार हो गए, जैकल, विंड और टाइगर, वो क्या करते हैं, हाउल करते हैं, वो सब क्या करते हैं, हाउल करते हैं। ओके फ्रेंड, चलते हैं नेक्स्ट कुछ एनिमल्स की तरफ। तो बीज है, बीज या फिर फ्लाइज और इंसेक्ट, जितने जो मक्खी है, जिसके करते रहते हैं वो सब, तो वो क्या करते हैं, करते हैं। उस तरह जो कैटल है, काउज में जानवर, वो क्या करते हैं, लो, ऐसे करके ना, वो करके तो लो करते हैं। वो एक बार इमेजिन कीजिएगा, आपको थोड़ा फनी लगेगा, बट वो थोड़ा सा वो मिल जाएगा, और इमेजिन करके अगर आप याद कीजिएगा तो वो जल्दी वो मेमोराइज हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। उसके बाद जो नेक्स्ट है, कैट्स, बिल्लियाँ और एक सी बर्ड, वो सब क्या करते हैं, म्यू करते हैं, म्यू करते हैं, ठीक है, वो म्यू करते हैं। उससे जो हॉर्स है वो क्या करते हैं, नाइट, जो हॉर्स है, जो घोड़े, वो क्या करते हैं, नाइट। उसी तरह से जो डक है, जो बतख, वो क्या करते हैं, क्वैक, ठीक है फ्रेंड। उसके बाद जो लायन है, शेर, टाइगर और ट्रैफिक, ट्रैफिक उस सब का साउंड को क्या बोला जाता है, रोअर, ROAR। उसी तरह से जो कैट्स हैं, बेबीज हैं, ठीक है, छोटे बच्चे, विंड, हरिकेन, हरिकेन का मतलब होता है फ्रेंड तूफान होता है, या फिर इंजन, वो क्या सब क्या करते हैं, उनके साउंड को बोलते हैं स्क्रीम, उसके साउंड को बोला जाता है स्क्रीम। ओके फ्रेंड, और देख लेते हैं कुछ वर्ड्स। फिर यहाँ पे देखिए दिया गया है मंकीज, देखिए मंकीज 2-3 जगह रिपीट हो गया, तो जो ऑप्शन आपको आएगा उसको टिक कर देना है, ठीक है। मंकीज, ओल्ड लेडीज, व्हील्स, जो चक्का होता है, फिर गेट, वो क्या करते हैं, स्क्रिंच करते हैं, वो स्क्रिच करते हैं, स्क्रिच, SCRWC, स्क्रिच करते हैं। चौरस, चौरस क्या होता है, चौरस होता है जिसको बोलते हैं सहगान, मतलब बहुत सारे लोग होता है, ये जब भी कोई देखिएगा, जब गाना रिकॉर्ड होता है तो 2-4 लोग 5 लोग चौरस करते रहते हैं पीछे से, तो उनके साउंड को बोला जाता है सिंग, SING। उस तरह से जो डॉग है या टाइगर हो, वो क्या करते हैं, स्नार्ल करते हैं, SNARL, स्नार्ल करते हैं। उसके बाद जो ह्यूमन बींग्स, ठीक है, वो क्या करते हैं, ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, टॉक करते हैं, लाफ करते हैं और क्राई, वो बात करते हैं, हंसते हैं और रोते हैं, ठीक है। इनके साउंड के बारे में बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट जो फ्रेंड है वो है एलिफेंट या ब्रास इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, ट्रम्पेट करते हैं। तो वैसा स्टूडेंट, ठीक है, जो एलिफेंट है या फिर जो ब्रास से बना हुआ है, कांसा ऐसे कुछ बोलते हैं शायद, तो वो क्या करते हैं, वो करते हैं ट्रम्पेट, TRUMP, ट्रम्पेट, उनकी आवाज़ को क्या बोलते हैं, ट्रम्पेट बोलते हैं। उसी तरह से जो बर्ड्स हैं या फिर स्पैरो, स्पैरो मतलब क्या होता है फ्रेंड, स्पैरो का मतलब गौरैया, वो क्या करते हैं, ट्विटर करते हैं। इसलिए आप देखिए कि ट्विटर का जो लोगो है उसमें एक बर्ड वो बनाया गया है, एक चित्र है उसमें, ठीक है, तो इससे आप याद रख सकते हैं। उसी तरह फ्रेंड जो नेक्स्ट है वो है डॉग्स, डॉग्स क्या करते हैं, एल्प करते हैं, उनके साउंड को एल्प भी बोला जाता है, YELP। उसी तरह से जो लार्क्स हैं, लार्क्स का मतलब होता है फ्रेंड एक तरह का पक्षी होता है जिसको भरत पक्षी भी बोला जाता है, ठीक है। नाइटेंगल हो गया आपका बुलबुल, और कुको, कुकू का मतलब होता है फ्रेंड कोयल, इसका मतलब कोयल होता है। ये सब क्या करते हैं, रेबल करते हैं, रेबल, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए हम लोग आज अप्रॉक्स 40 वर्ड्स किए हैं, ठीक है, 40 एनिमल्स, इंसेक्ट हो जाए, ठीक है, और बर्ड्स के बारे में, उसके साउंड के बारे में हम लोग जान लिए हैं, ठीक है। और ऐसा बहुत कुछ है जो भी इसमें इस वीडियो में कंप्लीट नहीं हो पाया है, तो मैं कोशिश करूंगा फ्रेंड कि नेक्स्ट वीडियो में बाकी जो भी कुछ बचा है उसको मैं डिटेल्ड में आपको प्रोवाइड करा दूं, ठीक है फ्रेंड। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है फ्रेंड।
तो ठीक है, और इसको एक बार नहीं, इसको 2-4 बार देखें, ठीक है, एक बार में नहीं हो पाएगा ऐसे, ठीक है, 2-4 बार देखें, इसको पॉज कर करके देखें तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ठीक है फ्रेंड, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।